वेरी गुड मॉर्निंग एवरीवन, एम आई ऑडिबल? हाँ ओके, थैंक यू शुभांशी। सो लेट मी शेयर द स्क्रीन। Once again, let me know, is it visible? Yeah, good morning, Abhishek. Is it visible, the slide? Okay, thank you, Shivanshi. Thanks, Abhishek. So, today's topic will start from decision table-based testing. So, I hope you guys are with your paper and pen. So first of all, let's understand what is this and how testing will be done in this category. So in this table, you can see four segments are there, like condition stub, action stub. Let me highlight it. Yes, the very first is condition stub. Another one is action stub. As well as some entries are over there. These are the conditional entries and these are the action entries. Okay, all these cells. Ab ye kaise table ban rahi hai, kya ho raha hai, isko samajhte hain. Okay, so first of all, two things needs to be clear: condition and action. जो भी हमारे इनपुट हैं, ऑल दिस इनपुट विल बी कंसिडर्ड एज कंडीशन. ओके, सो फॉर दिस एग्जांपल टेबल C1, C2 एंड C3 इज मेंशन ओवर हियर. दैट मींस दीज थ्री कंडीशंस आर देयर और थ्री टाइप्स ऑफ इनपुट्स आर गिवन टू अस इन द फॉर्म ऑफ C1, C2 एंड C3. ऑन द बेसिस ऑफ दीज इनपुट फोर एक्शंस कैन बी टेकन, either action A1 or A2 or A3 or A4, or in some case multiple action may be also there. Okay, so these actions are like output. कि कुछ condition या input हमको given होंगे, उनके basis पर हमको identify करना है कि इन conditions पर कौन सा action लिया जाएगा या इन conditions पर, इन input पर कौन सा output execute होगा. Okay, तो अब इनकी entries देख लेते हैं right hand side part. Now look at this segment entry. Firstly, consider the condition one or input one. Ab jab decision table based testing hai, so that means we have to take some decisions. Okay, so we decision hum kaise lenge ki jo condition hai, ya to wo decision lene ke liye applicable honge ya to nahi honge. To aise cases mein hamare paas do answer ho sakte hain, either yes or no, one or zero, और ट्रू और फॉल्स. तो यहाँ पर जो रिप्रेजेंटेशन है, दैट इज विद रिस्पेक्ट टू ट्रू फॉल्स. तो फॉर कंडीशन वन इसके दो ऑप्शन हो सकते थे, या तो वैल्यू ट्रू होगी या फॉल्स होगी. गेटिंग इट? सो दीज टू टाइप ऑफ कंडीशंस में भी देयर कि या तो वैल्यू ट्रू होगी या फॉल्स होगी. तो एक एक करके हमने दोनों ही सेगमेंट एक्सेप्ट कर लिए. नाउ मूव टुवर्ड्स C2 और कंडीशन टू और इनपुट. अब ये भी हमारी या तो ट्रू हो सकती थी या फॉल्स हो सकती थी, बट अप्लाई कंडीशन अप्लाइज. कैसे? व्हेन C1 इज ट्रू, ध्यान से समझ से चलेंगे सब लोग. व्हेन C1 इज ट्रू, देन C2 कैन बी आइदर ट्रू और फॉल्स. गेटिंग इट? कि जब C1 मेरा ट्रू था तो C2 मेरा क्या हो सकता था? ट्रू भी हो सकता था और फॉल्स भी हो सकता था. Similarly, when C1 is false, then C2 can be either true or false. Both values may be there. Fine. Now consider condition 3 or input 3, C3. Once again, C3 के सामने भी यही दो ऑप्शन थे कि either true or false. But इससे पहले की और कंडीशन भी execute हो चुकी है. So C3 की वैल्यू सब देखिए. When
C1 is true and C2 is also true, then C3 can be either true or false. Okay, I'm repeating. When C1 is true, C2 is also true, then C3 can be either true or false. Similarly, when C1 is true but C2 is false, even then C3 may be either true or false. These types of values. Okay. Similarly, if C1 is false and C2 is true, C1 false hai or C2 true hai, in that case, C3 can be either true or false. Okay. Next condition, when C1 is false, C2 is also false, then as well, C3 can be either true or false. तो अब यहाँ पर देखिए टेबल थोड़ी सी इनकम्प्लीट है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ इसमें ट्रू ओके तो अब देखिए कि जब C1 इज फॉल्स, C2 इज फॉल्स, देन C3 कैन बी आइदर ट्रू और कैन बी फॉल्स. ठीक, तो इस तरह से हमारी ये टेबल रिप्रेजेंट होगी. तो अब तक तो हमने देख लिया कंडीशन स्टब, एक्शन स्टब एंड एंट्रीज. नाउ लुक एट एक्शन एंट्रीज की जो इतने एक्स मार्क लगे हुए हैं इनको कंसिडर करेंगे. ये क्या चीज है? सी कि जब कोई कंडीशन, फॉर एग्जाम्पल आई एम टेकिंग एग्जाम्पल, पहले मैं मेरे रूम कर दूं. ये नाउ आई एम फोकसिंग ऑन दिस मच एक्स. ओके, इसकी वैल्यू कैसे आई है वो देखते हैं. दिस इज व्हाट, ये एक्स कहां लाई कर रहा है? जब C1 ट्रू है, C2 भी ट्रू है और C3 भी ट्रू है, यानी कि तीनों कंडीशन ट्रू है या तीनों इनपुट मेरे 1 है या यस है, उस टाइम पर मेरे दो एक्शन परफॉर्म हो सकते हैं. कौन कौन से? A1 एंड A2. दैट्स व्हाई आई हैव मेंशनड एक्स कि यहां पर आउटपुट आएगा. ठीक है, क्या कह रहे हमने, यहां पर आउटपुट आएगा, उसको हाईलाइट करने के लिए एक्स मार्क लगा दिया. आप चाहते हैं तो उस पर टिक मार्क भी लगा सकते हैं, बट एक यूनिवर्सल स्टैंडर्ड है कि हम उस पर एक्स लगा देते हैं. ठीक है, सो दैट मींस कि जब ये तीनों कंडीशन ट्रू होंगी या ये वाली जो भी कंडीशन एप्लीकेबल है ये ट्रू होंगी, देन आवर कोर्स ऑफ एक्शन विल बी A1 एंड A2. सिमिलरली नाउ लुक एट दिस वन एंड दिस वन. अभी कब एग्जीक्यूट होंगे? व्हेन C1 इज ट्रू, C2 इज ऑल्सो ट्रू बट C3 इज फॉल्स, देन A1 एंड A3 विल बी एग्जीक्यूटेड. ओके, नाउ लुक एट दिस वन. This is what the case, when C1 is true, C2 is false and C3 is true, then only action 2 will be performed. Now look at this one, when C1 is true, C2 is false and C3 is also false, then action A4 will be executed. Now focus over here, when C1 is false, C2 is true and C3 is also true, then action A1 and A3 both will be performed. Now look at this one, when C1 is false, C2 is true and C3 is false, then action A2 and action A4 will be performed. Okay, अब देखिए ये जो डॉट है इसको मैं ट्रू मान लेता हूँ और इधर यहाँ पर F कंसिडर कर लेंगे. ओके, सो लुक एट दिस वन, व्हेन C1 इज फॉल्स, C2 इज फॉल्स बट C3 इज ट्रू, देन ओनली A4 एक्शन विल बी परफॉर्म्ड. ओके, बट इन केस वेयर C1, C2 एंड C3 ऑल आर फॉल्स, देन फॉर एग्जांपल नो आउटपुट विल बी जनरेटेड. ओके,
जरा बताएं क्या ये टेबल समझ में आई है, किस तरह से रीड करेंगे, किस तरह से यूटिलाइज करेंगे इसको, जस्ट रेस्पॉन्ड थ्रू चैट बॉक्स. Alicia Shank responded, what about others? Okay, anyways, so let's move towards another example. Now look at this example. This is like triangle problem. देखिए अब कंडीशन यानी कि इनपुट्स को देखेंगे पहले. C1 कंडीशन मेरी वन क्या है, x y z आर साइड्स ऑफ अ ट्राइंगल, कि जो तीन वेरिएबल थे x y z दे आर साइड ऑफ अ ट्राइंगल, लेकिन आगे क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है देखिए, है ना. सो दिस इज आइदर ट्रू और फॉल्स, तो या तो वो ट्रू होगा या फॉल्स होगा. तो अब यहाँ बड़े नोटेबल एक पॉइंट है, बड़े समझने की चीज है, हालांकि ये मुझे डाउटफुल लगता है कि आपको एग्जाम में ये टेबल ड्रॉ कराने को आएगी, है ना, क्योंकि इतना टाइम यूजली नहीं होगा. लेकिन इसको कंसेप्ट समझ लीजिए कि यहाँ पर देखिए ये ट्रू वाला है, तो ट्रू के कॉम्बिनेशन में आगे जितनी भी कंडीशन थी C2 C3 C4 दे आर फॉर द सेग्रीगेटेड, यस नो यस नो यस नो यस नो लाइक वाइज. एक्सक्यूज मी गाइस. Yes, sorry for interruption. So yes, we were at this y. अब देखिए C1 पर y लिखा हुआ है, तो C2 के C3 और C4 इनके आगे combinations बनते चले गए, yes no yes no yes no yes no yes no. ठीक है, ठीक इसी तरह के combination इस no पर भी होने चाहिए थे, है ना. लेकिन अगर जब पहला ही no है तो x equal to y true होके भी क्या कर लेगा, x equal to z true होके भी क्या कर लेगा, और that means कि x y z triangle की side ही नहीं है, तो आगे की possibility check करना just time wasting है, है ना. तो इसलिए ये table no, पहला ही no है, तो बाकी सब ही देखिए dot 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 करके छोड़ दिया हुआ है, no need to check, getting it. तो इसलिए यहाँ पर ऐसा नहीं है कि table गलत है, table incomplete है intentionally, क्योंकि उसके पूरा लिखने का कोई logic नहीं था, that's why. क्या पास समझ में आई है सभी के, जल्दी से ये रेस्पॉन्ड करें सो दैट आई कैन प्रोसीड. ये नो एक बार ही क्यों लिखा हुआ, यस गुड. ठीक है, तो अब हम क्योंकि जो ट्राइंगल की साइड है उन पर ज्यादा फोकस करेंगे, जब ट्राइंगल की साइड ही नहीं है तो क्या चेक करना कि वो स्केलिन होगा या साइसोसेलिस होगा या इक्विलेटरल होगा. ओके, टोटल वेस्टेज ऑफ टाइम. तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं फिर से. तो पहली कंडीशन इज व्हाट, एक्स वाई जेड आर साइड ऑफ ट्राइंगल, आइदर नो और यस. तो नो वाला हमने देख लिया, यस देख लिया. सेकेंड कंडीशन x इक्वल टू y, अब हो भी सकता है नहीं भी हो सकता. तो जब पहला y है तो ये दूसरा वाला yes और ये भी no, both options में भी there. Now look at C3 x equal to z, तो x equal to z कब हो सकता है कि जब x y z की साइड तो है yes, x equal to y ये भी है, तो ये x equal to z yes भी हो सकता है no भी हो सकता है. Along with that कि अगर x equal to y no है तो भी ये yes हो सकता है और no हो सकता है. Clear? ठीक, इसी तरह से y is equal to z को देख लीजिए, when C1 is true, C2 is true, C3 is also true, then C4 can be either true or false. Another condition,
when C1 is true, C2 is true, C3 is false, then C4 may be either true or false. Similarly, when C1 is true, but C2 is false, and C3 is true, then C4 may be either true or false. And if C1 is true, C2 is false, C3 is also false, then C4 may be either true or false. Getting it? So, ye sab meri kya prepare ho gayi? Ek table prepare ho gayi for input set. Now consider the output set. Ab output mein dekhiye kya kya possible options ho sakte the? Not a triangle, scalene, isosceles, equilateral. And impossible. देखिए impossible उधर question की language में नहीं था, लेकिन यहाँ पर एक add और कर दिया हमने, ठीक है? कैसे आ रहा है वो भी समझेंगे। तो अब जहाँ जहाँ जो possible होगा, उसको हम देखते चलेंगे। देखिए, when x y z are side of triangle no, then definitely it will be not a triangle. कि जब वो triangle की side ही नहीं है, तो triangle ही नहीं होगा। तो जो applicable था, उस पर x mark लगा दिया। अब इक्विलेटरल को देखिए, इक्विलेटरल का मतलब क्या हो गया कि पहली चीज कंडीशन ट्रू हो, एक्स वाई जेड आर साइड ऑफ ट्राइंगल, ओके, एक्स इक्वल टू वाई ये भी है, एक्स इक्वल टू जेड ये भी है, और वाई इक्वल टू जेड अगर ये भी है, तो फिर कंडीशन क्या होगी, डेफिनेटली दैट पर्टिकुलर ट्राइंगल विल बी इक्विलेटरल, क्योंकि सारी साइड बराबर हो गई। अब क्लियर? अब आगे चलते हैं नेक्स्ट। अब देखें ये क्या रहा है, इम्पॉसिबल आ रहा है। कैसे इम्पॉसिबल आ रहा है, इसको समझते हैं। सॉरी, पहली चीज तो वो कह रहे हैं कि एक्स वाई जेड आर साइड ऑफ अ ट्राइंगल, ओके, ठीक है, एक्स इक्वल टू वाई, ओके, एक्स इक्वल टू जेड, ओके, लेकिन अब वो कहते हैं वाई इज नॉट इक्वल टू जेड। तो ये कैसे पॉसिबल हो सकता था कि अगर कोई एक्स वाई जेड ट्राइंगल की साइड तो है, एक्स इक्वल टू वाई भी है और एक्स इक्वल टू जेड भी है, तो एज पर चेन रूल वाई शुड बी इक्वल टू जेड, और लेकिन ये यहां पर नो लिखा हुआ है, तो दैट मींस व्हाट, दिस इज इम्पॉसिबल केस, कि ऐसा नहीं हो सकता। क्लियर? दैट्स व्हाई अ न्यू टर्म विल बी देयर, इम्पॉसिबल। अगर आप इसको स्किप भी करना चाहते तो हम ये मार्क यहां पर लगा देते, जैसे मैं अभी आपको लगा के दिखा देता हूँ, लाइक दिस, नॉट अ ट्राइंगल। गेटिंग इट? तो यहां पर एक थोड़ा सा ज्यादा डिटेल में क्लियर करके दे दिया हुआ है, और कोई डिफरेंस नहीं है। नेक्स्ट देख लीजिए, दिस मार्क एक्स, ये क्या है, व्हेन एक्स वाई जेड आर साइड ऑफ ट्राइंगल, सॉरी जस्ट वेट, यस, एक्स वाई जेड आर साइड ऑफ ट्राइंगल, ओके, एक्स इक्वल टू वाई, ओके, एक्स इज नॉट इक्वल टू जेड एंड वाई इज इक्वल टू जेड, वंस अगेन दिस इज इम्पॉसिबल, कॉन्ट्राडिक्शन ओवर देयर, सो वी पुट इम्पॉसिबल मार्क ओवर हियर। ठीक, अब आइसोसेलिस वाला केस देख लेंगे। If x, y, z are side of triangle, yes. X equal to y, okay. X is equal to z, no. Y is equal to z, no. Then definitely this triangle will be isosceles. ठीक है, तो अब बाकी का टेबल देखिए और समझ में आ जाए तो बताइए मुझे, जल्दी से रेस्पॉन्ड करें। Look at the rest of the table. I hope triangle उसकी condition सब आपको पता ही होगी, है ना? ओके, ग्रेट। तो अब इसी के रेस्पेक्ट में देखिए, ये ही टेबल, अब आगे मैं आपके साथ ये शेयर कर चुका हूं ये मैट्रिक्स, लेकिन अगली ही स्लाइड पर यही वाली टेबल थोड़ी सी ज्यादा एक्सपेंडेड कर दी गई है। ठीक है, तो कोई भी कंफ्यूज नहीं होगा, ये भी ठीक है और अगली वाली भी ठीक है, हालांकि जो टेस्ट केस का सॉल्यूशन है वो नेक्स्ट स्लाइड के बेसिस पर है। लुक एट दिस वन, अब ये देख लीजिए, ये ट्रू फॉल्स के केस में है। यहां पर देखिए केवल ये वाली दो, लेट मी हाईलाइट दिस वन एंड दिस वन, या एक सेकंड रुकिए, देखिए ये सारे हमारे ट्रू आ ही रहे थे, केवल नॉट अ ट्राइंगल में एक कंडीशन आ रही थी, और यहाँ पर तीन है तो एक कंडीशन और ले ली उन्होंने। चेंजेस क्यों आ रहा है, इन तीन की वजह से। ठीक है, बाकी ये जो तीन थी ये सब एज इट वॉज,
ये सारी कंडीशंस एज इट वाज, वो सारी सारी ऐसी कंडीशन ली हुई है यहाँ पर, बस और एक्सपेंड कर दिया हुआ है कि जो एक्स वाई जेड साइड ऑफ ट्राइंगल वो था, तो उसकी जगह उन्होंने अब क्या लिख दिया, एक्स इज लेस देन वाई प्लस जेड, बात वही है। अब वो पहले एक्स के लिए लिखा था सेम, फिर वाई के लिए लिख दिया और फिर जेड के लिए दिया, तो ये दो कंडीशन और ऐड कर दी है बस, आप ना करें तो भी ठीक है ये। ठीक है, तो अब इसमें देखिए टोटल नंबर ऑफ एक्स कितने आ रहे हैं, टोटल नंबर ऑफ एक्स को काउंट कर लेते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 एंड 11। तो दैट मींस कि इसकी जब हम टेस्टिंग की टेबल बनाएंगे तो 11 टेस्ट केसेस बनेंगे। ठीक है, आप चाहें तो प्रीवियस टेबल को भी यूज कर सकते थे, ये वाली टेबल, और इसमें टोटल एक्स कितने, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, तो बस दो का वही डिफरेंस आ रहा है ना। तो आप चाहें तो इस पे ही बना सकते हैं और चाहें तो इस पे ही बना सकते हैं। जो बुक में आपकी सॉल्यूशन है वो इस वाली टेबल का है। अब ये सॉल्यूशन देख लीजिए इसका, देखिए कंसीडर अ ट्रायंगल प्रॉब्लम स्पेसिफाइड दिस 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 आइडेंटिफाई द डिसीजन टेबल टेबल 4। अब ये देख लें 11 टेस्ट केसेस आ गए, देख लीजिए अब इसको, इसको समझ लें। ठीक है, बाकी की वैल्यूज आप समझ पाएंगे। अच्छा देखिए, जो इम्पॉसिबल था उस पर जब कुछ वैल्यू ही नहीं हो सकती तो उन्होंने क्या सिंपली क्या लगा दिया, क्वेश्चन मार्क लगा दिया। देखिए अब क्वेश्चन मार्क कोई वैल्यू ही नहीं, ना तो वो जीरो है, ना ब्लैंक है, ना कुछ है, तो क्वेश्चन मार्क है, दैट मीन्स सिंपली इट इज इम्पॉसिबल। वो देखिए ऐसे ही आप करके आ जाएंगे अगर एग्जाम में आता है तो। ठीक है, कोई कंफ्यूज होना ही नहीं है। बाकी सारी वैल्यूज आप कुछ भी ले लीजिए जिसके बेसिस पर आप आइडेंटिफाई कर सकें कि वेदर इट इज इक्विलेटरल और आइसोसेलेस और स्केलिन और नॉट अ ट्राइंगल, बस उसके अकॉर्डिंग वैल्यू ले लीजिएगा आप, तो रट के कुछ नहीं जाना है इसमें। क्लियर, तो आई होप ये क्लियर होगा सभी को। ठीक, इसी तरह से रेस्ट ऑफ दी एग्जांपल है वही कैलेंडर वाला, हालांकि थोड़ा डिटेल में था इसलिए मैंने स्किप कर दिया उसको। ठीक है, तीनों वेरिएबल के लिए अलग अलग था, ये पहले मंथ के लिए, डे के लिए, ईयर के लिए। ठीक, तो टोटल टेस्ट केसेस भी 60 हो गए। अब एक टॉपिक और देख लेते हैं आज के लिए, दिस इज कॉज इफेक्ट ग्राफिंग टेक्निक। अब इसके थ्रू हम क्या करेंगे कि हम एक ग्राफ बनाएंगे ऑन द बेसिस ऑफ वेरियस कॉजेस एंड इफेक्ट्स। अब कॉजेस क्या हैं, कॉज एंड इफेक्ट्स इन द स्पेसिफिकेशंस आर आइडेंटिफाइड, अ कॉज इज अ डिस्टिंक्ट इनपुट कंडीशन और एन इक्विवेलेंस क्लास ऑफ इनपुट कंडीशन। जो नेक्स्ट प्रीवियस लेक्चर में हमने देखा था इक्विवेलेंस क्लास, उस रेस्पेक्ट में समझ लीजिए या सिंपल अपनी लैंग्वेज में समझिए, कॉज इज व्हाट, इनपुट, कि जो भी कॉज है इसका मतलब वो इनपुट है। जैसे अभी हमने देखा कंडीशन और स्टब, तो कंडीशन और एक्शन, दैट इज व्हाट कंडीशन इज एन इनपुट, एक्शन इज व्हाट आउटपुट। तो ठीक उसी रेस्पेक्ट में समझेंगे, कॉज इज एन इनपुट एज वेल एज एन इफेक्ट इज एन आउटपुट कंडीशन और अ सिस्टम ट्रांसफॉर्मेशन, कि जो इफेक्ट है वो क्या होगा, या तो आउटपुट है या उसकी वजह से कुछ सिस्टम में स्टेट चेंज हो रही है या ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, यानी कि कुछ बिहेवियर चेंज हो रहा है, तो दैट मीन्स इट इज लाइक एन आउटपुट, मे बी फाइनल आउटपुट और इंटरमीडिएट आउटपुट। ओके, लेकिन इफेक्ट मेरा क्या होगा, दैट विल बी ट्रीटेड एज आउटपुट, कॉज विल बी ट्रीटेड एज इनपुट, बस ये ध्यान रखना आपको। द सिमेंटिक कंटेंट ऑफ द स्पेसिफिकेशन इज एनालाइज एंड ट्रांसफॉर्म इनटू अ बूलियन ग्राफ लिंकिंग द कॉजेज एंड इफेक्ट्स। अब क्वेश्चन क्या आएगा कि कुछ कंडीशंस हमको दी होंगी, उनके बेसिस पर हमसे एक ग्राफ बनवाया जा सकता है और उस ग्राफ का नाम होगा कॉज एंड इफेक्ट ग्राफ। ठीक, कंस्ट्रेंट्स आर इम्पोज्ड, कुछ कंस्ट्रेंट्स भी दिए रह सकते हैं हमको। ग्राफ इज व्हाट, लिमिटेड एंट्री डिसीजन टेबल, ईच कॉलम इन द टेबल रिप्रेजेंट्स अ टेस्ट केस। अब जो ग्राफ बनेगा उसके बेसिस पर एक टेबल भी बनानी होगी हमको, है ना, हालांकि इतना डिटेल में यूजली प्रोबेबली नहीं आएगा वो, तो ग्राफ तक ही रहता है वो इन जनरल। द कॉलम्स इन द डिसीजन टेबल आर कन्वर्टेड इनटू टेस्ट केसेस। अब जो भी टेबल के कॉलम्स बनते हैं उनको फिर हम टेस्ट केसेस में कन्वर्ट कर देते हैं, तो दैट इज लाइक ए लेंथी प्रोसेस। हाउएवर द इंपॉर्टेंट वन इज टू क्रिएट द ग्राफ। तो ग्राफ क्रिएट कैसे होगा, उसके लिए कुछ प्री डिफाइंड स्ट्रक्चर्स हैं, पैरामीटर्स हैं, वो समझ लेते हैं लाइक दिस। तो इनको या तो आप जल्दी से ड्रॉ कर लीजिए या स्नैपशॉट ले लीजिए,
ये ड्रॉ करने को आए या ना आए, आपको इनमें से कोई सा भी ग्राफ दिया जा सकता है और उसके बेसिस पर पूछा जा सकता है कि भाई पहचानिए कि ये ग्राफ कौन सा है। लाइक जैसे आइडेंटिटी है ना, तो आइडेंटिटी को आप बता देंगे कि इस तरह का ग्राफ स्ट्रक्चर आइडेंटिटी होता है। नॉट में अगर ये ट्रेल सिंबल लगा हुआ है नॉट का, तो आप बता देंगे कि दिस इज लाइक नॉट लाइकवाइज। ठीक है, जल्दी से इसका स्नैपशॉट ले लीजिए या इसको ड्रॉ कर लीजिए। आई एम वेटिंग ओवर हियर फॉर 1 मिनट। So I hope you have taken the snapshot. अब इसको समझ लीजिए। देखिए सर्किल में क्या लिखा हुआ है, C1 and E1, यानी कि cos 1 और वो E1। अगर वो सिंपल स्ट्रेट लाइन है then it is identity, यानी कि इस cos की वजह से ये वाला इफेक्ट हुआ। ओके, नाउ लुक एट दिस सेकंड डायग्राम, दिस वन इज आइडेंटिटी। इस cos की वजह से ये इफेक्ट होगा कब, जब कंडीशन इज नॉट ट्रू। ठीक है, सिंपल बुलियन लॉजिक। C1, C2, C3 ये तीन कंडीशन दी हुई हैं और इनमें से अगर कोई भी ट्रू होती है देन इफेक्ट E1 विल बी टुक प्लेस, बिकॉज दिस इज OR गेट एंड दिस इज AND। C1 एंड C2 जब ये दोनों ट्रू होंगी देन ओनली E1 विल बी देयर। ओके, तो ये बेसिक है, सबको पता ही होगा आपको। अब इनके बेसिस पर कुछ देखिए क्वेश्चन किस तरह से आ सकता है, ये देखें। मेयर्स एक्सप्लेन्ड दिस इफेक्टिवली विद फॉलोइंग एग्जाम्पल। The characters in column 1, इसको बड़े ध्यान से समझिएगा, ये स्टेटमेंट है और इसके ऊपर ग्राफ बनाने को कई बार पूछा जा चुका है। The character in column 1 must be an A or B. Okay. The character in column 2 must be a digit. अब देखिए कंस्टेंट दिए जा रहे हैं आपको कि कॉलम 1 में क्या होना चाहिए, या तो A होना चाहिए या B होना चाहिए। ठीक है, कैरेक्टर इन कॉलम 2 मस्ट बी अ डिजिट, कि जो कॉलम 2 पर आए वो एक डिजिट ही आए। इन दिस सिचुएशन द फाइल अपडेट इज मेड, जब ये दोनों कंडीशन मिल जाएंगी तभी फाइल ट्रू होगी। कौन कौन सी कंडीशन, कि कॉलम 1 में आइदर ए और बी हो और कॉलम 2 में डिजिट हो, जब ये दोनों ट्रू होंगी तब फाइल अपडेट विल बी देयर। इफ द कैरेक्टर इन कॉलम 1 इज इनकरेक्ट, अगर कॉलम 1 में कैरेक्टर इनकरेक्ट है यानी कि ए और बी के अलावा कुछ और है, देन मैसेज एक्स इज इश्यूड, एक्स मैसेज आ जाए इम्प्रॉपर वैल्यू फॉर एग्जांपल। इफ द कैरेक्टर इन कॉलम 2 इज नॉट अ डिजिट, और अगर कॉलम 2 में कोई डिजिट के अलावा कुछ और है देन मैसेज वाई शुड बी इश्यूड। ओके, तो अब इसके बेसिस पे देखिए हमें कॉजेज और इफेक्ट आइडेंटिफाई करने होंगे। तो इस तरह का क्वेश्चन आ सकता है, आइडेंटिफाई द कॉजेज, आइडेंटिफाई द इफेक्ट्स। ओके, तो कॉजेज क्या बनी मेरी, कंडीशंस क्या बनी, C1 कैरेक्टर इन कॉलम 1 इज ए, ठीक है, C2 कैरेक्टर इन कॉलम 1 इज बी। अब ये दोनों अलग अलग क्यों लिए, क्योंकि यहाँ पे देखिए और लगा हुआ था, दैट्स व्हाई, कि ये भी ट्रू और वो भी ट्रू है, कि ए होता तो भी एप्लीकेबल है, बी होता तो भी एप्लीकेबल है, दैट्स व्हाई दे आर डिफरेंट कंडीशंस और डिफरेंट कॉसेस। व्हाट शुड बी C3, कैरेक्टर इन कॉलम 2 इज अ डिजिट। तो ये देखिए तीन कंडीशन हो गई मेरे पास, पहली कंडीशन कॉलम 1 में ए हो, दूसरी कंडीशन कॉलम 1 में बी हो, और तीसरी कंडीशन कॉलम 2 में डिजिट हो। सो दीज आर द कंडीशन। अब इफेक्ट क्या हो सकते हैं, आउटपुट क्या हो सकते हैं, E1 अपडेट मेड, कब होगा अपडेट, जब कॉलम 1 में या तो ए या बी में से कोई एक वैल्यू हो एज वेल एज कॉलम 2 में कोई डिजिट वैल्यू हो, तब मेरी फाइल अपडेट हो जाएगी। ओके, E2 ये क्या है, मैसेज एक्स इज इश्यूड, कब होगा, इफ द कैरेक्टर इन कॉलम 1 इज इनकरेक्ट, कि जब कॉलम 1 में ए या बी के अलावा कुछ और वैल्यू पास की जाएगी देन मैसेज एक्स विल बी इश्यूड। नेक्स्ट मैसेज वाई इज इश्यूड एज इफेक्ट 3, कब, व्हेन
वैल्यू इन कैरेक्टर इन कॉलम टू इज नॉट अ डिजिट, कोई स्पेशल कैरेक्टर दे दिया या अल्फाबेट दे दिया, तो उस केस में वाई मैसेज जनरेट हो जाएगा. दीज आर द इफेक्ट. अब इनके बेसिस पर देखिए ग्राफ कैसे बनेगा. लुक एट द नेक्स्ट स्लाइड. जस्ट चेक इट. तो पहले आप एक काम कीजिए, ये इसका भी स्नैपशॉट ले लीजिए सारे कॉजेस का और इफेक्ट का, फिर उस ग्राफ से कंपेयर कीजिएगा. अदरवाइज क्या होगा, फिर हम मूव करते रहेंगे. तो इसका स्नैपशॉट ले लीजिए जल्दी से. वेटिंग फॉर हाफ मिनट. ठीक है, चलिए हाफ मिनट के लिए यहाँ रुकते हैं. इसका जल्दी से स्नैपशॉट ले लीजिए. I hope you have taken a snapshot. Let's proceed to its solution. Now look at this. Check it thoroughly. और जिसको समझ में आता चले वो comment box में लिखता चले. ओके ग्रेट, शुभान जी रेस्पॉन्डेड. व्हाट अबाउट अदर्स, जिसकी समझ में आता चले जल्दी से रेस्पॉन्ड कर दीजिए. सिंपल है, बस उन कंडीशंस को ध्यान रखना है. ऑल कॉजेस एंड ऑल इफेक्ट्स. So, okay, as so many participants has already leave the session and time is already okay. So this is and from my side for today's lecture. यहाँ तक अगर किसी को कोई doubt है, then you can ask. I'm waiting for still 2 more minutes.
So, as there is no doubt from your side, then let me end this meeting. In the next lecture, we will discuss the repairing topics. Till then, take care. Bye bye.